दोस्तों हमारे पास है अल्टो। अटेंडर साहब क्या दिक्कत है जी? सर इसमें घर घर की आवाज आ रही है, जैसे 40+ जाते हैं हम। पक्के में कच्चे में जी? पक्के में। कच्चे में तो आ रही है, लेकिन उसमें फील नहीं होता। पक्के में ज्यादा। तो दोस्तों वीडियो में रहे, टेस्ट ड्राइव पे चलते हैं। दोस्तों आवाज आ रही है रड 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 रड। तो दोस्तों ये आवाजें खतरनाक हो सकती है, रड रड होती है जो। तो बंद है, वीडियो में देखते हैं। तो दोस्तों बंद गाड़ी को चला रहा हूँ तो भी देखिए आवाज आ रही है, देखिए सुनिए। तो दोस्तों 2 नट ही नहीं है गाड़ी के। हाँ जी अटेंडर साहब, काम करवाया था कहीं? क्या करवाया था? अलाइनमेंट कराई थी। बस अलाइनमेंट हो गई थी आपकी बराबर। तो दोस्तों प्रॉब्लम निकली, खोदा पार्ट निकली, मरी हुई चुहिया। लगाइए जी, नट लगाइए। धीरज, ऐसी ऐसी प्रॉब्लम होती है धीरज पहाड़ में। तो धीरज जेन्युइन काम कस्टमर के चेहरे पे मुस्कान। 2 नटों से है धीरज। साहब चलो जल्दी चलो, चेक करते हैं। आपकी गड़ गड़ खत्म करता हूँ। हाँ जी अटेंडेंट साहब, गड़ गई? अब तो नहीं है, हो गई थी आपकी जिंदगी की अलाइनमेंट। तो दोस्तों जेन्युइन काम, कस्टमर के चेहरे पे मुस्कान।